वैसे तो इनका असली नाम था लक्ष्मण दास, आपने सुना भी होगा। कोई नीम करोली बाबा बोलते थे, कोई कंबल वाले बाबा बोलते थे, कोई तेलिया बाबा बोलते थे। इनको वृंदावन में कोई चमत्कारी बाबा कहता था, कोई जादूगर बाबा कहता था, कोई कुछ कहता था। He had a number of names during his life, from his birth name, Lakshmi Narayan Sharma. So when people say I met him at this stage, and they could have met him with a different name and stuff like that. But from there, apparently, he goes to Bhavania, which is where that lake is, and now there's a little temple there. And when Maharaj was known as Talaya Baba, where he'd go under the water when people would come to see him for hours at a time. Sant Lakshman Das, probably Baba Lakshman Das, was given to him at Neem Karoli itself. ब्रिटिश टाइम की बात थी कि आपने सुना होगा वो रेल रोकने वाली घटना। हाँ, वो आप बैठ के वो फर्स्ट क्लास के डब्बे में जाकर उसमें अपने साथियों को भी बैठा लिया, सबको। उनका मंदिर तो फरुखाबाद से उन्होंने उनको बैठा लिया। आगे टीटी आया, उन्होंने चेक किया, वो नीम करोली वाली स्टेशन, वहाँ पे उनको उतार दिया। उतारने के बाद उनका बस जरा सा और जाना है तो उतार दे, तो उधर की चला ले अपनी गाड़ी। अब वो गाड़ी दस से मस भी नहीं हुई तो न चली नहीं। तो फिर किसी ने कहा कि तुमने इतने साधु का अपमान क्यों, ना जरा दूर और जाना था, उनको बैठा ले जाते। उनका वो नहीं करोगे तो नहीं चलेगी गाड़ी। बहुत देर हो गई थी ना, काफी। तो एंग्लो इंडियन था तो उसने अनुरोध किया और बाबा जी फिर बैठे और चल कहा तो चलने लगे। लेकिन ये घटना इतनी ख्याति प्राप्त होगी, प्रसिद्धि होगी कि बाबा जी ने वो गांव ही छोड़ दिया फिर।